العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أما الجوف فللحروف المادية وهي الألف المرققة الغير الممالة والواء والياء إذا سكنا وتوافقهما حركة ما قبلهما وهي جوفية وهوائية. والخيشوم فللغنة أي النون والتنوين والميم المخفاة أو المدغمة بإدغام ناقص تقدر بقدر الألف وهي من المتفرعة. أما النون والميم الأصليان فالغنة لهما صفة. جی گزشتہ کل بات چل رہی تھی با میم مظہرہ واو غیر مدہ کے مخرج کے سلسلے میں، اور وہ پوری تفصیل آپ کے سامنے آ گئی کہ یہ چاروں حروف باعتبار لقب کے شفویہ کہلاتے ہیں، اور اگرچہ یہ چاروں حروف شفتین سے ادا ہوتے ہیں لیکن ان میں باہمی کچھ نہ کچھ فرق ہے. وہ ساری تفصیلات آپ کے سامنے آ گئی. اب یہاں سے صاحب کتاب علیہ الرحمہ ام الجوف سے جو ہے مخرج مقدر کو بیان فرما رہے ہیں. تو ترجمہ دیکھیے، بہرحال جوف تو وہ حروف مدہ کا مخرج ہے، اور وہ حروف مدہ الف مرققہ غیر ممالہ ہے، اور واو اور یا جب کہ ساکن ہو اور ان کے ما قبل کی حرکت ان کے موافق ہو. اور یہ حروف مدہ جوفیہ اور ہوائیہ بھی کہلاتے ہیں. اور خیشوم تو وہ حروف غنہ کا مخرج ہے، یعنی نون اور تنوین اور میم مخفات اور یا جو ہے مدغم بیدغام ناقص، جس کی مقدار ایک الف کے بقدر ہے، اور یہ حروف فرعیہ کے قبیل سے ہے. بہرحال نون اور میم اصلی تو غنہ ان دونوں کے لیے باعتبار صفت کے ہے. جی تو یہاں پر بات چل رہی ہے جوف. جوف حروف مدہ کا مخرج ہے، اور یہاں پہلے آپ یہ سمجھے کہ اس سے پہلے کی جو کتاب تھی اس میں تھوڑا سا عبارت میں اختلاف ہے، کہ وہاں پر یوں تھا کہ ام المقدر فہو الجوف للحروف المدیتی، مگر یہاں پر جوف کے ساتھ مقدر کہنا بظاہر زیادہ معلوم ہو رہا تھا، اس لیے بعد میں اصلاح کر لی گئی اور یہاں پر مقدر کو ہٹا دیا گیا. لیکن عبارت پر غور کرنے سے معلوم ہوگا کہ اگر مقدر بھی کہہ دیا جاتا کہ ام المقدر فہو الجوف للحروف المدیتی تو بھی جو ہے غلط نہیں تھا، اس لیے کہ ما قبل میں مصنف علیہ الرحمٰن نے محقق اور مقدر کو بیان کیا، اور محقق کو پہلے بیان کیا اور مقدر کو بعد میں بیان کیا. تو وہاں چونکہ محقق اور مقدر کے ذکر کے بعد، یعنی اجمال میں تفصیل، اجمال کے بعد تفصیل میں محقق کہنے کی ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ وہاں پر کوئی زیادہ فصل نہیں تھا، اور یہاں پر چونکہ ایک طویل فصل ہو رہا ہے کہ تمام مخارج کا بیان ہو چکا جتنے بھی محققہ تھے، اب یہاں سے مقدر کو بیان کر رہے ہیں، تو طویل فصلے کے بعد صاحب کتاب علیہ الرحمہ یوں کہہ دیتے ام المقدر فہو الجوف للحروف المدیتی. بہرحال یہاں پر بعد میں اس عبارت کو یوں جو ہے لکھا گیا کہ ام الجوف فللحروف المدیتی، کہ بہرحال جوف تو وہ حروف مدہ کا مخرج ہے. جوف کسے کہتے ہیں؟ جوف کہتے ہیں کسی بھی چیز کا خلا، جیسے زمین اور آسمان کے درمیان کا خلا ہے، ایسے ہی گلاس کے درمیان کا حصہ وہ خلا ہے،
इसी तरीके से बाल्टी वगैरह का दरमियानी हिस्सा वो क्या कहलाता है, खला कहलाता है। तो ऐसे ही इंसान के मुंह का भी क्या है, खला है। एक खला होता है उसके हलक का, एक खला होता है उसके मुंह का, और एक खला होता है उसके शफतैन का। तो बहरहाल इस खला से जो है ये हरूफ मद्दा अदा होते हैं। और आपको मालूम है कि जौफ़ ये क्या है, मखरज मुकद्दर है। और आपको शुरू में बताया गया था कि मखरज की दो किस्में हैं, मखरज मुकद्दर मुहक्क और मखरज मुकद्दर। मखरज मुहक्क उसे कहते हैं जिसमें आवाज़ के एतमाद के लिए कोई जगह मुअय्यन हो कि वहाँ आवाज़ हमें रुकती हुई महसूस हो रही हो, तो उसको कहेंगे मुहक्क। और मुकद्दर किसे कहेंगे कि जहाँ पर आवाज़ के एतमाद के लिए कोई जगह मुतय्यन और मुकर्रर न हो, बल्कि फ़िज़ा में और हवा में जो है उसकी आवाज़ ख़त्म हो जाए, तो उसको क्या कहेंगे, मुकद्दर कहेंगे। बहरहाल साहिब किताब यहाँ से जौफ़ को बयान कर रहे हैं। तो जौफ़ किसे कहते हैं उसको आप बाद में समझें, उससे पहले एक अहम बात ये समझें कि अल्लामा जज़री रहमतुल्लाह अलैह ने और बहुत सारे मुसन्निफीन ने जौफ़ को पहले बयान किया है, और उसके बाद जो है किसको बयान किया है, दिगर मखारिज यानी हमज़ा हा ऐन हा गैन खा को बयान किया। लेकिन साहिब किताब ने उनके ख़िलाफ़ जो है पहले हमज़ा हा का मखरज बयान किया यानी मखारिज मुहक्का को बयान किया, उसके बाद मखारिज मुकद्दरा को बयान किया। तो अल्लामा जज़री ने जो जौफ़ को मुकद्दम बयान किया उसकी वजह यह है कि जौफ़ जो हिस्सा है वो कहलाता है हलक से लेकर कहाँ तक, शफतैन के ख़त्म तक। गोया कि जो है जौफ़ एक आम मखरज है जो तमाम मखारिज को क्या है, शामिल है। इस वजह से जो है अल्लामा जज़री ने उसको मुकद्दम बयान किया। और यहाँ पर साहिब किताब ने मखरज मुकद्दर यानी जौफ़ को आखिर में बयान किया, उसकी वजह ये बयान की जाती है कि अगरचे ये मखारिज मुकद्दरा हैं और इनसे जो हरूफ अदा होते हैं, तो अगरचे ये हरूफ अपने मखरज मुकद्दर से यानी जौफ़ से अदा होते हैं, उसके बावजूद भी इनका ताल्लुक किसी न किसी दर्जे में मखारिज मुहक्का से होता है। इस वजह से साहिब किताब ने मुहक्का को पहले बयान किया और मुकद्दर को बाद में बयान कर रहे हैं। और दूसरी वजह ये बयान की जाती है कि चूँकि अक्सर हरूफ जो है मखारिज मुहक्का से अदा होते हैं, तो अक्सर हरूफ की रियायत की वजह से साहिब किताब अलैहिर्रहमा ने मुहक्का को पहले बयान किया और मुकद्दरा को बाद में बयान किया, इसलिए कि मुकद्दरा से अदा होने वाले सिर्फ़ जो है हरूफ मद्दा और हरूफ गुन्ना है जी। इस तरीके से ये है। उसके बाद जो है साहिब किताब अलैहिर्रहमा कह रहे हैं कि जौफ़ ये हरूफ मद्दा का मखरज है, और जौफ़ किसे कहते हैं वो अभी आपके सामने आ गया। तो जौफ़ कहलाएगा हलक से लेकर शफतैन के ख़त्म तक का हिस्सा। अब आगे बयान किया कि ये जौफ़ किसका मखरज है, तो कह रहे हैं कि हरूफ मद्दा का मखरज है। और हरूफ मद्दा कौन कौन है, तो साहिब किताब उसकी तफसील बयान कर रहे हैं कि वो अलिफ़ मुरक्का है। मुरक्का की कैद लाकर जो है अलिफ मुफ़ख़्मा को निकाल दिया, इसलिए कि अलिफ मुफ़ख़्मा जो है वो क्या है, हुरूफ़ फ़रईया के कबील से है। और साहिब किताब अलैहिर्रहमा यहाँ पर हुरूफ़ असलिया के मखारिज को बयान कर रहे हैं। यहाँ पर एक बात ज़हन नशीन रखनी चाहिए कि बाज़ तलबा को ये गलत फहमी हो जाती है कि वो मखारिज मुकद्दरा से अदा होने वाले हरूफ को हरूफ फ़रिया समझते हैं और मखारिज मुहक्का से अदा होने वाले हरूफ को हरूफ असलिया समझते हैं। हालांकि हकीकत ऐसी नहीं है। आपको मखारिज के शुरू में बता दिया गया है कि हरूफ की दो किस्में हैं, हरूफ असलिया और हरूफ फ़रिया। वहाँ पर आपको तफसील से समझा दिया गया है, तो उस तफसील के जो है दायरे में रहकर और उसको समझकर आप समझ सकते हैं कि हुरूफ असलिया क्या है और हुरूफ फ़रईया क्या है। तो हकीकत यह है कि मखारिज मुकद्दरा से अदा होने वाले हुरूफ भी हुरूफ असलिया ही होते हैं, वो जो है हुरूफ फ़रईया नहीं होते हैं जी। तो बहरहाल जो ये हुरूफ मद्दा का मखरज है,
और हुरूफ मद्दा क्या है? अरिफ मुरक्कका है, तो मुरक्कका की कैद लाकर मुफ़ख़्मा को निकाल दिया, क्योंकि हुरूफ अलिफ मुफ़ख़्मा जो है हुरूफ फ़रईया के कबील से है, और अलिफ मुफ़ख़्मा फ़रईयत में इसलिए शामिल हो गया कि अलिफ जब पुर होता है तो उसके अंदर वाव की आमेजिश पैदा हो जाती है, तो गोया अलिफ जो है जब पुर होता है तो वह अलिफ और वाव के दरमियान जो है मुतरद्दिद हो जाता है। और आपने हरूफ फ़रईया की तारीफ सुनी है कि जो हर्फ जो है दो मखरजों या दो हर्फों की आवाज़ के दरमियान में मुतरद्दिद हो या दो मखरज के दरमियान में मुतरद्दिद हो तो वो फ़रईया हो जाता है। उसके बाद साहिब किताब कह रहे अलग़ैरुल मुमालती, यानी वो अलिफ जिसके अंदर इमाला न किया गया हो, इसलिए कि जिस अलिफ के अंदर इमाला किया जाता है वो भी दो हरूफ के दरमियान में जो है मुतरद्दिद होता है, यानी कुछ जो है अपने जो है अलिफ अदा होता है और कुछ जो है किससे अदा होता है, या अदा होता है, तो गोया वो जो है अलिफ और या के दरमियान में मुतरद्दिद होता है। इस वजह से गैर मुमालकी की कैद लगा कर जो है अलिफ मुमाला को क्या कर दिया, खारिज कर दिया। उसके बाद फरमा रहे कि वलवाऊ और वाव, वलियाऊ और या इदा सकना, जबकि वो वाव और या दोनों क्या हो, साकिन हो, और उनके माकबल की जो हरकत है उसके मुआफिक हो। यानी क्या, जैसे कि आपको आइंदा भी मालूम होगा, समझाएंगे मुसन्निफ अलैहिर रहमा के हुरूफ मद्दा में और हरकात में क्या है, एक ताल्लुक है, एक उखुवत है। तो कहा जाता है कि अलिफ जो है ये किसके मुआफिक है, फतहा के मुआफिक है, और वाव इसी तरीके से जो है दम्मा के मुआफिक है, और इसी तरीके से जो है या ये कसरा के मुआफिक है। तो अलिफ जो है दम्मा फतहा कसरा और अलिफ मद्दा वाव मद्दा और या मद्दा, इनका आपस में क्या है, ताल्लुक है। तो अलिफ का ताल्लुक फतहे के साथ है, जबकि वाव मद्दा का ताल्लुक जो है दम्मा के साथ है, और या मद्दा का ताल्लुक कसरे के साथ है। तो कहा कि जबकि वाव और या ये दोनों क्या हो, साकिन हो, और उनके माकबल की हरकत उनके मुआफिक हो, यानी वाव साकिन के माकबल दम्मा होना चाहिए तो वो मद्दा होगा, और या साकिन के माकबल क्या हो, कसरा हो, तो वो क्या होगा, या मद्दा होगा। जैसे मसलन कूलू, तो कूलू में काफ के वाव के वाव साकिन के माकबल काफ पर दम्मा है, लिहाजा वाव मद्दा है, और लू में जो है क्या है, वाव साकिन से पहले लाम पर दम्मा है, लिहाजा वाव मद्दा, तो कूलू। इसी तरीके से फ़ी, तो फ़ी का जो है या मद्दा है, इसलिए कि या साकिन के माकबल क्या है, कसरा है। और जो है तवाबा में बा, बा में जो है अलिफ मद्दा है, और अलिफ के माकबल क्या है, फतहा है, लिहाजा इस तरीके से ये हरूफ मद्दा होंगे। तो हरूफ मद्दा का मखरज क्या है, जौफ है जी। उसके बाद जो है यहाँ पर एक ख़ास बात ध्यान में रखने की है कि ये हरूफ मद्दा कभी भी जो है पुर नहीं होते हैं, बल्कि वाव और या तो जो है नहीं पुर होते हैं, लेकिन अलिफ जो है कभी कभार, यानी जबकि अलिफ के माकबल हरूफ मसालिया आ जाए तो वो जो है क्या होगा, अलिफ पुर होगा, और अगर माकबल जो है बारीक हर्फ आए तो अलिफ क्या होगा, बारीक होगा। लेकिन कभी भी जो है ऐन के बाद या हा के बाद या इसी तरीके से जो है और किसी हर्फ के बाद अलिफ कभी भी पुर नहीं होगा। बाद मरतबा जो है अलिफ मद्दा को जो है क्या कर देते हैं, बारीक को भी पुर कर देते हैं, ये गलत है। तो अलिफ जो है हमेशा बारीक होता है, अलबत्ता हुरूफ़ मुस्तालिया के बाद अगर आए तो अलिफ क्या होगा, पुर होगा, जैसे कौल, जैसे ज़ालिमून, सालिहीन वगैरह वगैरह। और अगर जो है रा जो है मफ्तूहा हो और उसके बाद अलिफ आ जाए, तो चूँकि रा मफ्तूहा पुर होती है, तो राम अफतूहा के पुर होने की वजह से उसके बाद आने वाला जो है अलिफ मद्दा भी क्या होगा, पुर होगा, जैसे वर्रासिखून और इलैहि राजिऊन वगैरह वगैरह जी। तो अलिफ मद्दा कभी भी जो है पुर नहीं, जो है हमेशा बारीक होता है, सिवाय हुरूफ़ मुस्तालिया के बाद जी। दूसरी बात साहिब किताब कह रहे हैं वही है जौफ़ीतुन, कि इन हरूफ को हरूफ जौफ़िया कहते हैं, इसलिए कि बाएतबार मखरज के, बाएतबार वक़ू के जो है महल खुरूज के जो है ये जौफ से अदा होते हैं, इस वजह से इनको जौफ़िया कहते हैं। वह हवाईतुन, और इन हरूफ मद्दा को क्या कहा जाता है,
हवाइया कहा जाता है। तो इनको हवाइया क्यों कहा जाता है? इसलिए कि हुरूफ मद्दा की आवाज़ हवा पर क्या हो जाती है? ख़त्म हो जाती है। बाद मरतबा क्या होता है कि जब हुरूफ मद्दा जो है कलीमे के बिल्कुल अखीर में हो, तो बाद मरतबा उस पर वक्फ़ करने की सूरत में जो है उसको या तो जो है हमज़ा बढ़ा देते हैं, मसलन इन्नहु काना तव्वाबा वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला। ये गलत है, इस तरीके से हमज़ा ना होना चाहिए। और बाद मरतबा हमज़ा के बजाय जो है क्या कर देते हैं, हाय साकिना बढ़ा देते हैं, जैसे वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल-आख़िरतु ख़ैरुन लका मिनल अूला। यह गलत है। तो न हा होना चाहिए और न जो है हमज़ा होना चाहिए। इसीलिए कहा कि वह हवाइयतुन, के ये हरूफ मद्दा क्या कहलाते, हवाइया कहलाते, यानी इन हरूफ मद्दा की आवाज़ हवा में क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। और यहाँ साहिब किताब अलैहिर्रहमा जो हवाइया फरमा रहे हैं, ये एक किस्म का इस्तदलाल मकसूद है। और वो इस्तदलाल क्या मकसूद है कि देखो कि हरूफ मद्दा की अक्सरी आवाज़ जो है क्या होती है, हरूफ मद्दा की अक्सरी आवाज़ जॉब से अदा होती है, जबकि जो है अलिफ मद्दा को जब हम अदा करेंगे तो अलिफ मद्दा के अदा करते वक्त भी जो है उसमें यानी हलक वगैरह में दखल होता है। और इसी तरीके से जब वाव मद्दा को अदा करेंगे तो अगरचे वो जॉब से अदा हो रहा है, लेकिन किसी न किसी दर्जे में उसका ताल्लुक शफतैन से होता है। और ऐसे ही या मद्दा को जॉब से अदा करेंगे, लेकिन उस सूरत में भी कुछ न कुछ ताल्लुक उसका वस्ते लिसान वस्ते तालू से होगा। तो बाज़ का कहना यह है कि अलिफ तो खालिस क्या है, जौफ़ी हर्फ है, अलबत्ता जो है बरखिलाफ़ वाव और या मद्दा के कि वो जौफ़ी तो है, लेकिन कुछ न कुछ जो है उनका अमल दखल जो है किसी न किसी दर्जे में अपने मखरज असली से भी होता है, यानी वाव मद्दा जो है कुछ ताल्लुक़ उसका शफतेन से होता है। और इसी तरीके से या मद्दा का ताल्लुक़ अपने मखरज असली यानी वस्ते लिसान वस्ते ताल्लु से किसी न किसी दर्जे में होता है, लेकिन अक्सरी आवाज़ और जो है हालत गालिबा जो होती है उसकी वो जौफ से होती है। इस वजह से उसका मखरज क्या बयान कर दिया जाता है, जौफ बयान किया जाता है। और जमहूर उलमा यही कहते हैं कि हरूफ मद्दा का मखरज क्या है, जौफ है, जबकि बाज़ हज़रात ने जो है वाव मद्दा का मखरज वही कह दिया जो वाव मुतहर्रिक और लीन का है, और इसी तरीके से या मद्दा का मखरज वही कह दिया जो या गैर मद्दा का यानी या लीन और या मुतहर्रिक का है। उन्होंने जौफ को मुस्तकिल मखरज बयान नहीं किया, मगर चूँकि जमहूर उलमा जो है अक्सर हमेशा एतदाल को सामने रखते हैं और जो है उसमें उन्होंने हालत गालिबा का एतबार करते हुए एक मुस्तकिल मखरज जौफ बयान किया, और ये हरूफ मद्दा की जो है हालत गालिबा और उसकी जो है गालिब आवाज़ का एतबार करते हुए एक मुस्तकिल मखरज जौफ बयान किया। जी तो वह हवाइयतुन में इस्तदलाल मकसूद है कि देखो ये हरूफ की मद्दा की आवाज़ हवा में क्या होती है, ख़त्म होती है। तो गोया के मुंतहाए सौत जो है क्या है, वो हवा पर ख़त्म होता है। और जो है जब ये हवा पर ये हरूफ की आवाज़ ख़त्म होती है तो ये क्या है, जो है मखारिज मुकद्दरा है, और इनकी आवाज़ के एतमाद के लिए कोई जगह मुअय्यन नहीं है। और यही वजह है कि अलिफ मद्दा में जो है कभी एक अलिफ से ज़ाइद भी मत करना चाहे तो कर सकते हैं, और अगर पांच अलिफ से ज़ाइद मत करना चाहे तो भी हो सकता है, उससे ज़ाइद मत अदा करना चाहे तो कर सकते हैं। ऐसे ही वाव मद्दा और या मद्दा में भी कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि हरूफ मद्दा की आवाज़ के एतमाद के लिए कोई जगह मुअय्यन नहीं है कि वहाँ आवाज़ जाकर क्या हो जाए, रुक जाए, बरखिलाफ दिगर हरूफ के कि जब हम उन हरूफ को अदा करते हैं तो वो किसी मुअय्यन जगह पर जाकर क्या हो जाते हैं, उनकी आवाज़ जो है रुक जाती है और वो जगह उसकी महदूद होती है और उसका मखरज मुतय्यन होता है, लिहाजा वो मुहक्कक होता है। और यहाँ पर चूँकि हरूफ की आवाज़ के एतमाद के लिए कोई जगह मुतय्यन नहीं है, लिहाजा वो कमी और बेशी को कबूल कर लेते हैं। इसी वजह से जो है इन हरूफ को जो है क्या कहा जाता है, जौफिया, इसलिए कि जौफ से अदा होते हैं, और हवाइया इसलिए कि इनकी हालत गालिबा क्या होती है, हवा पर ख़त्म हो जाती है। इस वजह से
इनका मखरज भी जोह बयान किया है और इन रूह की आवाज़ हवा पर क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। इसीलिए अल्लामा जज़री रहमतुल्लाह अलैह ने भी यही फरमाया कि वही हुरूफ मद्दिन लिल हवाई तंतही, कि ये जो है हुरूफ मद्दा है यानी कौन अलिफ वा और या, और ये जो है इन हुरूफ की आवाज़ जो है हवा पर क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। लिल हवाई तंतही, हवा पर इन हुरूफ की आवाज़ क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। सजा से इसका मखरज क्या है, जो अब बयान किया गया है। जी आगे साहिब किताब अलैहिर्रहमा फरमा रहे हैं, सत्रहवा मखरज, वल खैशुमु फलिल गुन्नती, कि खैशुम ये जो है हरूफ गुन्ना का मखरज है, यानी नून साकिन और तनवीन, या नून के साथ साकिन की कैद नहीं लगाई, इसलिए कि आगे क्या आ रहा है, तनवीन आ रहा है, और जब तनवीन कह दिया तो उसका मतलब ये होगा कि यहाँ मुराद क्या है, नून साकिन है, इसलिए कि तनवीन के साथ जो है नून साकिन ही को क्या है, एक ताल्लुक़ है, और उन दोनों वो जो है आवाज़ में क्या है, मुश्तरक है, जबकि नून मुजहरा जो है वो उसके साथ मुश्तरक नहीं है, या नून मुतहर्रका भी मुतहर्रिका भी जो है उसके साथ मुश्तरक नहीं है। तनवीन के साथ जब कहा जाए नून, तो उससे नून साकिन ही मुराद होगा। जी السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.